कोरोना वायरस का कहर जारी है और इस महामारी को रोकने के लिए तमाम कोशिशें की जा रही हैं, लेकिन अब तक कोई वैक्सीन नहीं बना है। अब तक कोरोना वायरस के लक्षण आम सर्दी जुकाम की तरह थे, लेकिन अब इसके कुछ नए लक्षण भी सामने आए हैं। अमेरिका की टॉप पब्लिक हेल्थ बॉडी सेंटर ऑफ डिजीज कंट्रोल यानी CDC ने 6 नए लक्षणों को जोड़ा है, जिसमें कहा गया है कि ये कोरोना वायरस बीमारी यानी कोविड-19 के संकेत हो सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि कौन से हैं वो 6 नए लक्षण। बता दें कि CDC ने पहले कहा था कि बुखार, खांसी, सांस में तकलीफ घातक बीमारी के लक्षण हैं। लोगों में हल्के लक्षण से लेकर गंभीर बीमारी तक के इसके लक्षण हो सकते हैं। वायरस के संपर्क में आने के 2 से 14 दिनों के बाद ये लक्षण दिखाई दे सकते हैं। न्यूज़ डेस्क।